तो गाइज़ अगर आप काइनमास्टर में कोई भी वीडियो यहाँ पर एडिट करते हो तो आप लोगों को एक दिक्कत आप लोगों को बहुत होगा कि काइनमास्टर में कोई भी सा भी वीडियो को प्ले करने के बाद लास्ट का जो 4 सेकंड है, जो 6 सेकंड है, साउंड एकदम कम हो जाता है तुरंत से। तो उसका सोल्यूशन मैं लेके आ गया हूँ, देख सकते हो। एक बार प्ले करके आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। देख सकते हो लास्ट जो साउंड था वो बहुत ही कम हो गया तुरंत से, एकदम से। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हो। तो जो लास्ट का जो 4 सेकंड का साउंड होता है, 6 सेकंड का साउंड होता है, वो पूरा एकदम से कम हो जाता है। इसका सॉल्यूशन क्या है? तो उसके लिए यहाँ पर देखिए सेटिंग वाले का ऑप्शन होता है, उसमें जाइए और जाने के बाद यहाँ पर ऑडियो वाले ऑप्शन सेलेक्ट करना रहेगा। उसके बाद देखिए ऑडियो फेड आउट वाले का ऑप्शन होता है जो 7 सेकंड होता है। तो इसको चाहो तो आप कम कर सकते हो या एकदम से बंद कर सकते हो। बंद करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। देखिए एक बार प्ले करके लास्ट जो 4 सेकंड है वो बहुत ही एकदम से एक टाइप का ही चलेगा, ये साउंड एकदम से कम नहीं होगा। तो इस वीडियो को देखकर अगर आपको थोड़ा भी हेल्प मिले तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और उसके बाद वाला बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए।